अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी डाइटिशियन जिसरा। जैसे कि सर्दियाँ आने वाली हैं, बहुत से लोगों को खांसी गला ख़राब की शिकायत रहती है। आज जो मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करूँगी वो कफ एंड सोर थ्रोट के लिए है। आपने 1 कप वाटर में 2 लौंग, 1 इलायची, दालचीनी का 1 इंच का टुकड़ा, 2 साबुत काली मिर्च, ½ इंच का मुलट्ठी का टुकड़ा डाल के 2 से 3 मिनट तक इसको बॉईल करें। उसके बाद इसको स्ट्रेन करके कप में डाल लें। कप में डालने के बाद आप इसमें 1 टीस्पून हनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कफ के लिए बहुत मुफीद रेमेडी है।